हाय गाइस, तो आज आई थी मेरी ताऊ जी दिवाली का गिफ्ट देने। आज धनतेरस है, दिवाली में अभी टाइम है, लेकिन उन्होंने हमें आज ही दे दिया बिकॉज़ उनको फिर कहीं जाना है कुछ काम से, तो इसलिए उन्होंने आज ही हमें दिवाली का गिफ्ट दे दिया। तो उन्होंने दी थी स्प्राइट और रसगुल्ला दिए थे। एंड गाइस वो थोड़ा बॉक्स उसमें फंसा था, इसलिए मैं थोड़ा हिला के से निकाल रही थी, तो उसको इग्नोर करना। तो यहाँ पर उन्होंने रसगुल्ला दिए थे और ये बॉक्स दिया था। अब इस बॉक्स में देखते हैं क्या है। तो इस बॉक्स को ओपन करा और उसके अंदर निकला काजू, किशमिश, बादाम और पिस्ता। तो ये था उनका दिया हुआ गिफ्ट। आपको उनका दिया हुआ ये गिफ्ट कैसे लगा, कमेंट्स में बताना। बाय गाइस।